الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا مجھ پر اور آپ سبھی حضرات اور خواتین پر بے پایا احسان ہے، اس کا کرم ہے، یہ اسی کا انعام و اکرام ہے، یہ اسی کا فضل اور اس کی نوازش ہے کہ آج اس نے ہم اور آپ کو عید الاضحیٰ کی یہ مناسبت، یہ خوشی، یہ عید نصیب فرمائی ہے۔ عید ہر مسلمان کی زندگی میں خوشی لاتی ہے، عید ہر مسلمان کی زندگی میں خصوصی اہمیت رکھتی ہے۔ اسلامی شریعت کے مطابق اس عید کے آنے پہ خوشی منانا یہ ایمان کی علامت ہے، اس خوشی میں حسب استطاعت شریک ہونا یہ اپنے آپ کے مسلمان ہونے کا ثبوت دینے کا ایک انداز ہے، ایک طریقہ ہے۔ عید آپس میں خوشی بانٹنے کا نام ہے، مسلمانوں کے آپسی تعلقات میں مضبوطی اور گہرائی لانے کا ایک سبب ہے۔ یہ عید نہ صرف آتی ہے، اپنے ساتھ بہت ساری خوشیاں لاتی ہے۔ یہ عید ہماری اور آپ کی زندگی میں خوشی بھی لاتی ہے اور ہماری اور آپ کی زندگی میں اللہ کی بندگی کا موقع بھی لاتی ہے۔ ہماری عید ہماری خوشی بھی ہے اور ہماری اور آپ کی بندگی بھی ہے۔ ہماری اور آپ کی یہ خوشی ہمارے اور آپ کے نفس کو خوشی دیتی ہے تو ہمارے اور آپ کے نفس کو اللہ تعالیٰ سے مزید قریب بھی کر دیتی ہے۔ حاضرین گرامی قدر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو عید ہم اور آپ کو نصیب فرمائی ہے، یہ عید قربان ہے، عید الاضحیٰ ہے، قربانی کی عید ہے یا بقر عید ہے، جس کو ہم اور آپ اپنی عام بول چال میں بقر عید کہتے ہیں۔ عید کی اس مناسبت سے ہم اور آپ سبھی یہ بات جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اور پھر پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ادا کرنے کے لیے ہم اور آپ عید کے دن نماز بھی قائم کرتے ہیں اور جانوروں کی قربانی بھی دیتے ہیں۔ یہ عید اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر حسب استطاعت جانوروں کو قربانی دینے کی عید ہے۔ اللہ کی عظمت، اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی کبریائی کے اظہار کے لیے آج جانوروں کو قربان کر کے ہم یہ ثبوت دیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تیرا حکم ہے تو ہم جانور کو ذبح کر رہے ہیں، تیرا حکم ہوگا تو ہم اپنی سب سے عزیز تر چیز بھی قربان کریں گے۔ اس لیے کہ یہ جانور کی قربانی یا ایک دمبے کی قربانی آپ کو پتا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بعد میں دمبے کی قربانی دی، پہلے پہل تو آزمائش اور امتحان تو خود اپنے بیٹے کو قربان کرنے کی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اسی سنت کو ادا کرتے ہوئے اس جذبے کو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ ہم آج ایک جانور کو صرف قربان نہیں کر رہے ہیں،
अपने आप को याद दिला रहे हैं कि बंदगी तेरी हो, तो अगर जान भी कुर्बान करनी होगी तो हम बेदरेग तेरे सामने कुर्बान कर देंगे, और जब जान कुर्बान करने के लिए तैयार हो तो फिर रोजमर्रा के मामूलात में, छोटी बड़ी बातों में तेरी फरमा बरदारी करने में हमें कोई झिझक नहीं होगी। हुक्म वही होगा जो तूने दिया होगा, और हम उस हर उस बात से रुक जाएंगे जिससे तूने मना किया होगा। इस जज्बे को याद करना असल में कुर्बानी की रूह है। असल में कुर्बानी का जो पैगाम है वो यही पैगाम है कि हम और आप याद रखें कि तेरे हुक्म से एक जानवर की खून बहा रहे हैं। हमारी और आपकी तौफीक अल्लाह ताला बरकरार रखे, तो जिंदगी इसी का नाम है हमारे सामने कि तेरी बंदगी में हमारी जिंदगी कट जाए। हाजिन गिरामी कदर, इस मौके पर हम और आपको हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत को याद करना चाहिए, उसे पढ़ना चाहिए अपने घरों में, अपने बच्चों को चाहे मुख्तसर चाहे तफसील के साथ अपने घर के बच्चों को बताना चाहिए कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत क्या थी। आप और मैं ये बात जान लें, अल्लाह ताला ने हम और आपको इस बात का हुक्म दिया कि हम जहां कुर्बानी करते हैं, हजरत इब्राहिम की जिंदगी का सिर्फ एक अमल है जिसे हम और आप अपनी जिंदगी में अपना रहे हैं। लेकिन कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने हम और आपको हुक्म दिया, ثم اوحينا اليك ان اتبع ملة ابراهيم حنيفا, फिर हमने आपकी तरफ वही भेजी कि आप इब्राहिम की मिल्लत की पैरवी कीजिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत की पैरवी कीजिए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत क्या थी? तौहीद का पैगाम था, अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी थी, हर मसले में आजमाइश में खरा उतरना था, हर बार अल्लाह ताला की बंदगी का एक दर्जा और ऊंचा चढ़ना था, हर मरतबा अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म को खुशी खुशी राजी बरजा कबूल करके अंजाम देना था, हर मरतबा अल्लाह तबारक व तआला के पैगाम को बसरो चश्म कबूल करना था। ये वो पैगाम है जो हम और आपको जिंदगी भर याद रखना चाहिए। हाजिन गिरामी कदर, आज की इस खुतबे ईद में मैं चाहता हूं कि आपके सामने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत में से सिर्फ दो अहम सबक याद दिलाऊं जिनकी हमारी और आपकी जिंदगी में बहुत जरूरत है। सीरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने अंदर बड़ा सबक हमारे और आपके लिए रखती है, लेकिन वक्त इजाजत नहीं देता कि सारी सीरत का हम जायजा लें, लेकिन दो अहम सबक आपको हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत की रोशनी में याद दिलाना चाहता हूं, जो आज हम भूल चुके हैं या गफलत का शिकार हैं, या हमने उसे गैर अहम समझ लिया है, या हो सकता है हम में से बहुत सारे जानते भी ना हो। हाजिन गिरामी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत का जो हिस्सा कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया है, उनमें से एक अहम पैगाम यह भी था कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी के आखिरी पड़ाव से करीब होते हुए, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम 80 साल की उम्र में अल्लाह ने औलाद अता की थी, बेटे की कुर्बानी के आजमाइश से गुजरे, हिजरत से गुजरे, हिजरत के बाद मक्का काबतुल्लाह के क्याम से पहले बे आबो गया, एक वीरान जंगल में, एक वीरान सहरा में अपनी बीवी और बच्चे को छोड़कर आए, सारी आजमाइशों से गुजरने के बाद जब काबतुल्लाह की तामीर हो गई, जब काबतुल्लाह की तामीर हो गई और शहर बस गया, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी के आखिरी अय्याम थे, वो दुआ करते हैं, वइज़ क़ाल इब्राहिम रब्बि जअल हाज़ल बलद आमिना, अल्लाह तबारक व तआला इस शहर को अमन अमान वाला शहर बना, इस शहर को अमन अमान वाला शहर बना। और इस दुआ के बाद अगली दुआ हजरत इब्राहिम ये कहते हैं, वजनुबनी वबनी अन नअबुदल असनाम, मेरी और मेरे बच्चों की हिफाजत करना कि हम कभी बुत परस्ती की तरफ ना जाएं, कभी शिर्क की तरफ वापस ना चले जाएं। हाजिन गिरामी कदर, आपको पता है हजरत इब्राहिम कौन है? सारी जिंदगी तौहीद का सबक दुनिया को पढ़ाया है, सारी जिंदगी अपनी कौम के सामने तौहीद को समझाया है, कभी सितारों का हवाला देकर उनकी कमजोरी बताई समझाया, कभी चांद का हवाला देकर उनकी कमजोरी वाजे की, कभी सूरज का हवाला देकर उनकी कमजोरी वाजे की, कभी बुतों को तोड़कर बताया कि कितने कमजोर ये बुत हैं। सारी जिंदगी तौहीद पढ़ने पढ़ाने वाला ये अल्लाह का बंदा, ये अल्लाह का नबी, बल्कि अंबिया के बाप अबुल अंबिया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी सारी जिंदगी तौहीद में डूबे हुए, तौहीद की तबलीग करते हुए गुजारने के बावजूद अल्लाह तबारक व तआला से दुआ ये करते हैं कि अल्लाह ताला मेरी हिफाजत कर लेना कि कहीं मुझसे शिर्क न सरजद हो जाए। आपको पता है
انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے شرک نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ انبیاء کی حفاظت کرتا ہے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعا میں جو پیغام ہے وہ یہ کہ لوگوں شرک سے ڈر تمہاری زندگی کی پہچان ہونی چاہیے، شرک تمہیں معلوم ہونا چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے علم دین کا اس کے دو درجے ہیں، ایک درجے کا علم ہے جو ہر مسلمان کو سیکھنا چاہیے، وہ ان پڑھ ہو، جاہل ہو، گوار ہو، اسے کچھ نہ معلوم ہو، وہ لکھنا پڑھنا نہ جانتا ہو، پھر بھی اسے دین کا وہ حصہ سیکھنا ضروری ہوتا ہے، اور اس حصے میں یہ توحید اور شرک کا فرق بھی ہے۔ ہر انسان کو معلوم ہونا چاہیے کہ شرک کیا ہے اور اپنے آپ کو شرک سے انسان کو بچانا چاہیے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ دعا ہم اور آپ کو پیغام دیتی ہے کہ ہم اور آپ اپنی زندگی میں توحید اور شرک کی پہچان پر محنت کریں، اس کے لیے کوشش کریں، سیکھیں توحید کیا ہے، شرک کیا ہے، یہ سیکھے بنا ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت نہیں ہو سکتی۔ آج ہمارے سماج میں توحید کا پیغام ایک طرح سے مسلکی پیغام بن کر رہ گیا، آج ہمارے سماج میں شرک یا شرکی اعمال سے روکنے کی بات کسی جماعت یا جمعیت کی پہچان بن کر رہ گئی ہے۔ یہ دین ہے، یہ ایمان ہے، یہ بنیاد ہے، اگر یہ نہ ہو تو ہمارا اور آپ کا ایمان ایمان نہیں ہے۔ یہ نہ ہو کر ساری زندگی کی نیکیاں بھی لے کر جاؤ، پہاڑوں جیسی نیکیاں بھی اکارت جائیں گی۔ وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَّنثُورًا، لوگ اگر کفر و شرک کر کے دنیا سے جائیں گے چاہے جتنے اعمال لے کر آئیں، اللہ نے فرمایا تن کے بڑا بنا کر اڑا دیں گے، ان کی کوئی قدر و قیمت اللہ کے پاس نہ ہوگی۔ وَجَنُوبْنِي وَبَنِي أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ، اللہ تعالیٰ میری اور میرے بچوں کی حفاظت کر کے کہیں ہم بت پرستی کی طرف لوٹ نہ جائیں، شرک کی طرف لوٹ نہ جائیں۔ حزینِ گرامی قدر، شرک کا یہ ڈر، شرک سے بچنے کی یہ فکر اصل میں سیرت ابراہیم کا سب سے اہم پیغام ہے، قربانی سے زیادہ اہم پیغام ہے۔ آج اللہ کا فضل و کرم ہے پوری دنیا کے چپے چپے میں ہر مسلمان چھوٹی بڑی اپنی اپنی استطاعت کے مطابق قربانی دے رہا ہے جانوروں کی۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا یہ سبق اپنی زندگی میں اپنا رہا ہے۔ اسلامی شریعت آپ کو یاد دلاتی ہے کہ سیرت ابراہیم کا اس سے زیادہ اہم پیغام یہ ہے کہ ان ابراہیم کان امہ، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام امام تھے، اہل علم نے لکھا وہ توحید کے امام تھے، ان کی زندگی کا پیغام توحید تھا۔ حاضرین گرامی، بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شرک کا مطلب یہ ہے کہ لوگ جا کے بتوں کے سامنے سجدہ کریں تبھی شرک ہے۔ یاد رکھنا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے بارے میں، اسی امت محمدیہ کے بارے میں پیشن گوئی فرمائی ہے، ایک سے زائد احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے۔ ترمذی کی روایت ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا تقوم الساعہ حتى تلحق قبائل من امتی بالمشرکین، قیامت اس وقت قائم نہیں ہوگی جب تک میری امت کے بعض قبیلے جا کے مشرکوں کے ساتھ مل جائیں گے، شرک ان کی زندگی میں آ جائے گا، وہ مشرک ہو کر مریں گے، ایسا ہوگا میری اپنی امت کے اندر۔ یہ اللہ کے نبی کی پیشن گوئی ہے۔ اس پیشن گوئی کا پیغام کیا ہے؟ جن کو جانا ہے وہ جائیں گے، خیال اس کا رکھنا تم کہیں ان میں سے نہ ہو جانا، لحاظ اس کا رکھنا کہ کہیں تم ان میں سے نہ ہو جانا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری و مسلم کے اندر ایک دوسری روایت میں اللہ کے نبی نے یہ بھی بیان فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک قبیلہ داؤس کی عورتیں ایک مرتبہ پھر ذوالخلصہ کے اطراف طواف کرنے والی نہ بن جائیں۔ ذوالخلصہ ان کا بت تھا، زمانے جاہلیت میں قبیلہ داؤس کے لوگ اس کی پوجا کیا کرتے تھے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا میری امت میں سے قبیلہ داؤس کے لوگ جو آج ایمان لا چکے ہیں، ایک وقت آئے گا کہ یہی پھر سے اسی شرک کی طرف جائیں گے، اسی غیر اللہ کی عبادت کی طرف، غیر اللہ کے سامنے اپنی عبادتیں کرنے والے بن جائیں گے۔ سبحان اللہ، آپ کو بتاؤں، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب الادب المفرد میں ایک بڑی اہم بات نقل کی ہے، یہ وہی بات ہے جو حضرت ابراہیم کی اس دعا میں نظر آتی ہے، وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اللہ کے نبی فرماتے ہیں الشرک فی امتی اخفا من دبیب النمل، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میری امت میں جو شرک آئے گا، میری امت میں جو شرک داخل ہوگا، وہ چونٹی کے رینگنے سے بھی زیادہ پوشیدہ ہوگا، نظر نہ آنے والا ہوگا۔ اور ایک دوسری روایت میں مزید یہ الفاظ آئے کہ کالی چٹان پر اندھیری رات میں، کالی چٹان پر اندھیری رات میں اگر چونٹی رینگ رہی ہو، کیا کسی کو نظر آتی ہے؟
किसी को नजर आ सकती है रात अंधेरी, चट्टान काली और चींटी लेंगती हुई उसमें आगे बढ़ रही है, नजर नहीं आती। नबी ने फरमाया उम्मत के अंदर शिर्क भी ऐसे ही दाखिल होगा। अल्लाह के बंदो, यह बताता है कि शिर्क कैसा खतरनाक जुर्म है और कितना खतरनाक यह असर अपने अंदर रखता है और कितनी आसानी से दाखिल होने वाला है। अपने आप को और अपने बच्चों को सिखाते पढ़ाते रहो कि तौहीद क्या है, शिर्क क्या है। इसीलिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो बेटे हजरत इस्माइल, फिर हजरत इसहाक, हजरत इसहाक के बेटे हजरत याकूब और हजरत याकूब के बेटे हजरत यूसुफ, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के मुतालिक कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने यह बात नकल की है कि अपने बच्चों को नसीहत करते थे, वसीयत करते थे, मा ताबुदूना मिन बादी। अल्लाह के बंदो, जिंदगी भर पढ़ाया तो है लेकिन एक बार यकीन तो दिलाओ, बताओ मेरे बाद तुम किसकी इबादत करोगे, मेरे बाद कहीं इधर उधर तो नहीं हो जाओगे। सुभान अल्लाह, ये अंबिया है, अंबिया का घराना है, सारी जिंदगी तौहीद पढ़ने पढ़ाने वाले हैं। उनके नजदीक अगर तौहीद के मामले में इस कदर एहतियात है, इस कदर एहतमाम है, तो फिर मेरी और आपकी जिंदगी में कितना एहतमाम होना चाहिए। भाइयों, पैगाम जो पहला हजरत इब्राहिम की सीरत से मुझको और आपको मिलता है वो यही कि अपने आप को अल्लाह तबारक व तआला की इस अहम बुनियादी रुकन में पूरा करने के लिए पढ़ो, सीखो, सिखाओ। तौहीद का ये इल्म, शिर्क की ये पहचान हर मुसलमान को सीखनी जरूरी है। हाजिने गिरामी कद्र, दूसरा पैगाम जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत से मुझको और आपको मिलता है वो ये कि याद रखो, बंदगी कुर्बानी चाहती है। अल्लाह की बंदगी हमसे तकाजा करती है कि हम कुर्बानी देंगे, तभी बंदगी हकीकत में पूरी होगी। अल्लाह की बंदगी अगर हम और आप करना चाहते हैं तो फिर हमें कुर्बानियां देनी होगी। ये सिर्फ जानवरों की कुर्बानी नहीं, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हर चीज की कुर्बानी दी, कौम के सामने अपने हर चीज की कुर्बानी दी। आपको पता है 80 साल तक बे औलाद रहे लेकिन सब्र करते रहे, औलाद हुई, इस कुर्बानी के अमल से गुजारे गए, आजमाइश से गुजारे गए, यहां भी कुर्बानी देने के लिए तैयार हो गए। हिजरत करने के लिए कहा गया, अपनी बस्ती अपना घर बार छोड़ने के लिए कुर्बानी दे दी और हिजरत कर गए। अपनी बीवी और बच्चे को एक ऐसी जगह जहां जीने का कोई सामान नहीं, न दाना न पानी कोई चीज नहीं, ऐसी जगह छोड़ने के लिए कहा गया, कुर्बानी दी, वहां छोड़ दिया। हजरत इब्राहिम की सारी जिंदगी कुर्बानी कुर्बानी है। यह पैगाम देती है कि बंदगी कुर्बानी चाहती है। आज हम और आप, हमारी और आपकी जिंदगी में जी रहे हैं, आज हमारा और आपका मसला ही यही है कि हम बंदे पूरे इसलिए नहीं बन पाते कि हम अपनी जिंदगी में कुर्बानी देने का सलीका नहीं रखते। हम कुर्बानी देने के लिए तैयार नहीं है, हम अपने मफादात की, हम अपने फायदों की कुर्बानी देने के लिए तैयार नहीं। अल्लाह ताला के बंदे बनना जरूर चाहते। याद रखना, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया अफहसिबतुम अन्नमा खलकना, अल्लाह ताला ने फरमाया अहसिबन्नास अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, कि लोगों ने यह समझ लिया है, कह देंगे हम ईमान लाए, छोड़ दिए जाएंगे, उनको आजमाया नहीं जाएगा। नहीं आजमाया जाएगा, जिंदगी आजमाइश का नाम है। असल बंदगी पूरी होती है कुर्बानी से, अपनी जिंदगी में कुर्बानी देने का सलीका सीखो। सुभान अल्लाह भाइयों, अल्लाह ताला ने अंबिया की आजमाइशें बड़ी सख्त रखी थी, बड़ी कुर्बानियां उनसे तलब की थी, मुझसे और आपसे अल्लाह ने उतनी बड़ी कुर्बानी नहीं तलब की, मुझसे और आपसे अल्लाह ने उतनी बड़ी कुर्बानी नहीं तलब की। छोटी छोटी बातों की कुर्बानी देने में भी हम आजीज हों, छोटी छोटी कुर्बानी देने में भी हम कमजोर हो जाए और फिर उम्मीद रखें कि अल्लाह के अच्छे से अच्छे बंदे हम और आप बनेंगे, बंदगी कुर्बानी के बगैर पूरी नहीं होती। यही हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत का दूसरा अहम पैगाम है। हाजिने गिरामी, मैं अपनी बात को खत्म करने से पहले आप हजरात को दो तीन और बातें ईद की मुनासिबत से याद दिलाना चाहूंगा। पहली बात उनमें से यह है कि याद रखो, कुर्बानी में असल दारो मदार इखलास पर है। अल्लाह ने फरमाया लन यनाल अल्लाह लुहुमुहा वला दिमाउहा वलकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम। अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ताला को इन जानवरों का ना तो गोश्त पहुंचता है, ना ही इनका खून अल्लाह ताला तक पहुंचता है। वलाकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम, जो चीज पहुंचती है अल्लाह ताला तक वो तुम्हारा तकवा है, तुम्हारा तकवा है जो अल्लाह ताला तक पहुंचता है। भाइयों, नियतों में इखलास की वजह से
छोटी सी छोटी इबादत भी बहुत बड़ी इबादत बन जाती है, और नियतों में खोट हो बहुत बड़ी इबादत भी न सिर्फ ये के जाय होती है उल्टा वबाले जान बनती। इसलिए अपनी कुर्बानियों में इखलास पैदा करो। इखलास क्या है? सिर्फ अल्लाह के लिए करो। दुनिया में नाम नमोद, रियाकारी, लोगों में शोहरत, लोगों में तज़किरा, अगर अब तक कहीं नीयत में फसाद आ भी गया, अभी आपने कुर्बानी नहीं की है, अपनी नीयतों की इसलाह कर लें, इखलास के साथ अपनी इस इबादत को अंजाम देने की कोशिश करें। दूसरी बात जो आपको याद दिलाना चाहता हूं वो ये कि अल्लाह तबारक व तआला की मर्जी और अल्लाह के फैसले पे हम राजी हैं कि पैंडेमिक की ये सूरत हाल, वबा की सूरत हाल की वजह से बहुत सारे ऐसे मुसलमान हैं जो इन दिनों कुर्बानी नहीं कर पा रहे हैं, जो पहले कुर्बानी देते थे, कुर्बानी करते थे, अब की बार वो कुर्बानी नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसी सूरत में कुर्बानी देने और करने वाले जो भाई हैं उनकी ये जिम्मेदारी बनती है कि तलाश करें कि किन के घर में कुर्बानी नहीं हुई, आज के दिन उनके घर गोश्त आपका पहुंचना चाहिए। इब्तिदा में जब हिजरत करके अल्लाह के नबी मदीना आए थे, कुर्बानियां कम होती थी, तो अल्लाह के नबी ने यह हुक्म दे दिया था कि 3 दिन से ज्यादा कुर्बानी का गोश्त मुसलमान के घर में बाकी नहीं रह सकता। लेकिन फिर बाद में जाकर खुशहाली आई, मुसलमानों में कुर्बानियां ज्यादा होने लगी, तो अल्लाह के नबी ने छूट दी, इजाजत दी कि तुम जखीरा ना रख कर, जखीरा कर करना चाहते हो, बचा कर रखना चाहते हो, अपने घर में बचा कर रख सकते हो। यह पैगाम हमें याद दिलाता है कि लोगों के हालात को सामने रखते हुए हर मुसलमान के घर तक गोश्त पहुंचाने की कोशिश करनी चाहिए, और न सिर्फ मुसलमान, जो गैर मुस्लिम इस्लाम मुखालिफ ना हो, मुसलमानों का दुश्मन ना हो, कुर्बानी का गोश्त ऐसे गैर मुस्लिम को भी दिया जा सकता है। इन हालात में अपने पड़ोसियों का ख्याल रखें। आपके अच्छे ताल्लुकात 1000 गलत मंसूबों पर पानी फेर सकते हैं, यह आपको समझना चाहिए। हाजिर गिरामी, तीसरी बात आपके सामने यह मैं रखना चाहता हूं कि याद रखें, इस्लामी शरीयत पाकी सफाई वाली शरीयत है। इस्लामी शरीयत हम और आपको पाकी सफाई की तालीम देती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अत्तहूरु शत्रुल ईमान, पाकी सफाई आधा ईमान है। कुर्बानी करते हुए अपने घर, अपनी गली मोहल्ले, अपने पड़ोस का पूरा पूरा ख्याल रखें, पाकी साफी का, पाकी सफाई का लिहाज रखें। यह गलत होगा कि आप अपने घर में तो सफाई रखें लेकिन अपने गली के नुक्कड़ पे आप गंदगी का ढेर जमा करके रखें। इसके ठिकाने लगाने के लिए जो इंतजामिया है, इंतजामिया के जो लोग हैं, उन लोगों से राबिता करके मोहल्ले की पाकी सफाई की फिक्र हमारी और आपकी जिंदगी में होनी चाहिए। हाजिर गिरामी, ईद दरअसल दिल से खुश होने का नाम है। असल खुशी अल्लाह की बंदगी की खुशी है, असल खुशी अल्लाह ताला की इबादत की खुशी है, उसके बाद दुनिया की इन सारी नेमतों की खुशी है। अच्छा लिबास है, लो दोस्त अहबाब से मिलना मिलाना है, रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात की तजदीद करना है, जिन लोगों से नाराजगी है उनको दिल से दिल मिलाकर गले लगाना है और एक दूसरे से करीब होना है, और साथ में समाज के गरीब तबके का ख्याल रखना है, सबकी जरूरतों का लिहाज रखना है। इन सब बातों का ख्याल रखकर जब ईद मनाएंगे तब हमारी ईद वाकई मानों में मुकम्मल ईद होगी। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात खवातीन को सही मानों में अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी करने वाला मुसलमान बनाए। अल्लाह तबारक व तआला हमारी कुर्बानियों को कबूल फरमाए, हमारी इबादतों को कबूल फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हम में से जो बीमार है उनको शिफा अता फरमाए, जो इंतकाल कर गए अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए, उनको जन्नत नसीब करे और जन्नत में उनके दराजात बुलंद फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला जो कर्जदार हैं उनके कर्ज को आसान कर दे, उसके अदा करने के रास्ते अल्लाह ताला पैदा फरमा दे। जो परेशान हल हैं उनकी परेशानी अल्लाह ताला दूर फरमा दे। अल्लाह तबारक व ताला उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाए, हिंदुस्तानी मुसलमानों के हकूक की और उनकी यहां इस मुल्क में रहने वाले जो उनकी जिम्मेदारियां हैं उनको अदा करते हुए उन हुकूक की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला सबका हामी और नासिर हो। यहां जितने लोग अल्लाह ताला से दूर हैं, भटके हुए हैं, अल्लाह उनको हिदायत नसीब फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।